सारा मसाला को चिकन में मिक्स करके रख दिए हैं। और आज चिकन हम नहीं बना रहे दोस्तों, मेरे हस्बैंड बना रहे हैं, तो देख लीजिए। और मेरे हस्बैंड बहुत ही टेस्टी चिकन बनाते हैं। कितना तेल लगती है इसमें? और हम यहाँ बैठे हुए हैं, नया साल एंजॉय कर रहे हैं। आज मेरा छुट्टी का दिन है, आज मेरा कोई भी काम नहीं है। और अभी देखिए, चलिए दिखाते हैं आप लोग को कैसा बना है। देखिए कितना टेस्टी देखने में लग रहा है। आज थोड़ा सा अलग तरीका से चिकन बना है।